गाइस ये देखें, बहुत कमाल की वीडियो है। जब एक पाइपलाइन गुजर रही हो, उसमें से आपको एक और कनेक्शन चाहिए हो और उस पर जगह भी ना हो, बड़ा आसान और मज़े की ट्रिक है। साउंड बड़े अच्छे कमाल के यूज़ करता है। देख, हो गया ऑलमोस्ट। सुबह कर ये पानी प्रेशर